भाई आपके लिए एक सवाल है, ऐसा कौन सा जानवर है जो पानी पीते ही मर जाता है? ऐसा कौन सा जानवर है? ऐसा तो कोई जानवर ही नहीं है। ऐसा तो कोई जानवर नहीं है। भाई एक जानवर है जो पानी पीते ही मर जाता है। ऊंट। ऊंट तो पानी पीता ही है भैया। आप बताओ। सांप। सांप पानी में नहीं रहते। जब ऐसा एक जानवर है। कोई जानवर नहीं है ऐसा कोई जानवर नहीं है। इन भैया को तो पता नहीं ऐसा कौन सा जानवर है जो पानी पीते ही मर जाता है। आप बताएं कमेंट में।